मेथी, 2 चम्मच मेथी, आधे 1 कटोरी मस्टर्ड ऑयल उसमें। गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो गाइस, स्वागत करती हूँ मैं ललिता शर्मा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल कृष्णा आई लव यू देहरादून ब्लॉग है। जो है स्कूल जा चुका है, विशु के पापा भी निकल गए हैं, मतलब दोनों साथ ही गए हैं। आजकल मैं विशु को छोड़ने नहीं जा रही हूँ, बट दुकान का वजह से लॉस तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि 1-1.5 घंटे से ऊपर हो जाता है कि दुकान बड़ी रह जाती है। बट नहीं जा रही हूँ आजकल किसी वजह से, तो कोई नहीं, मैनेज करना पड़ेगा, ऐसे ही क्या कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे पहले हैं। पैसा कम कमाएंगे कोई नहीं, चल जाता है, लेकिन बच्चे पहले हैं। तो अब जो है आज जो है धूप बहुत अच्छी आई है, विशु स्कूल चले गया, देख सकते हैं सूर्य भगवान जी एकदम तेज आ रखे हैं। और पावनी को जो है हल्का कोल्ड हो रखा है, हल्का नहीं मतलब कल तो पूरी रात ना वो सोई है ना मैं सोई, क्योंकि रात भर ऊंचा रख रही थी तो मतलब गोदी पे रख रही थी तो चुप रह रही थी, अगर डाउन कर रही थी हेड तो रोने लग जा रही थी, मतलब उसको ना सफोकेशन से हो रही है ना, इससे मतलब ब्रीथिंग लेने में दिक्कत सी हो रही है, क्योंकि नोज ब्लॉक हो जा रही है। तो उसके लिए मैंने जो फॉर्मूला अपनाया आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। एक आज का वीडियो जो है न्यू मॉमीज़ एंड बेबीज़ के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि ये चीज़ शायद हर माँ और बच्चे के साथ होती होगी। तो आज का वीडियो जो है बहुत स्पेशल है, ख़ास तौर के कि इस मौसम पे। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें। जो नेजो क्लियर ड्रॉप आती है मैं आप लोगों को दिखाऊंगी अभी, और उसको जो है नाक पे डालने से जो है मतलब जो नोज ब्लॉक होती है, जो सांस नहीं ले पाते बच्चे, तो उसमें उससे जो है बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। प्लस जो है सरसों का मस्टर्ड ऑयल होता है, जो सरसों का तेल, उसमें जो है मेथी के दाने, अजवाइन और 2-3 फली जो है लहसुन की डाल के तेल को जो है खूब पका लो, मतलब एकदम ब्लैक हो जाए। तो उसको जो है बच्चों की छाती पे मतलब ऐसे करके हल्के हाथों से रब करके छाती पे, पीठ पे, हेड पे, पैरों के तालू पे, हाथों पे ऐसे लगाओ तो बहुत आराम मिलता है उससे बच्चों को जो है। मतलब विशु पे तो हमने बहुत ज़्यादा अप्लाई किया, छोटे पे भी अभी तक यही अप्लाई किया है, और विशु को तो तुरंत आराम मिल जाता था। और तो हमने जो है वही सब कर रहे हैं अब उसके लिए। और अभी जो है उठ रखी है, नंगू पंगू उठ रखा है मैं बच्चों, मेरे बेटू को नोजू ब्लॉक हो गया अब पूरा ऐसे हेड को स्कार्फ थोड़ा उठा के रख रहे हैं, तो थोड़ा सा आराम मिला। अभी तो खैर ठीक है, क्योंकि मैंने वो ऑयल भी लगाया इस पर, तो काफ़ी ठीक है। तो जो नेजो क्लियर ड्रॉप होती है वो हमेशा हम लोग अपने पास हमेशा रखते हैं फर्स्ट एड के तौर पे। जब से विशु हुआ होगा, विशु पे भी हम वही अप्लाई करते थे, इस पे भी वही कर रहे हैं। विशु मतलब उसमें कुछ ही नहीं है, नॉर्मल स्लाइन है और कुछ भी नहीं है उस पर, मतलब वैसी मेडिसिन जैसे कुछ भी नहीं है। आपको लोगों को लगेगा कि इतने छोटे बच्चों को मेडिसिन दे रहे हैं, देना तो पड़ता है सिचुएशन के हिसाब से, लेकिन वो मेडिसिन भी नहीं कहेंगे, एक प्रकार से सोचो नमक का पानी है वो, बट नॉर्मल स्लाइन है उसके अंदर और कुछ नहीं है। तो उसको डालते हैं 2-3 बार डाल सकते हैं एक दिन में, तो उससे थोड़ी देर के लिए उसको अच्छे से आराम मिल जाता है, मतलब थोड़ी देर क्या, काफ़ी हल्का फुल्का कोल्ड तो उससे ठीक हो जाता है। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ 1 मिनट। फ्रेंड्स, ये है वो ड्रॉप, और ज़्यादा महंगी भी नहीं है, ओनली 53 रुपीज़ की। जब विशु के टाइम लेते थे तब 46 की थी, ये 53 रुपीज़ की है। तो ये वो ड्रॉप है, तो ये जो है कोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, मतलब कि हल्का जो नोज ब्लॉक वाला रहता है, बच्चे सांस लेने में दिक्कत होती है, फीडिंग नहीं कर पाते हैं, उन बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। प्लस जो है जो मैंने ऑयल बताया वो, तो इस सब से जो है बच्चों को काफ़ी आराम मिल जाता है। और कल भी मैं कुछ ज़्यादा नहीं बना पाई, क्योंकि इसकी तबीयत सही नहीं थी, तो ज़्यादा कुछ सूट नहीं कर पाई, लेकिन जो है जितना भी हल्का फुल्का कंटेंट देना था वो सब मैंने पूरी कोशिश की है। और तबीयत सही नहीं होती है तो फिर कुछ भी करने का मन नहीं करता है। अभी मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया, बाकी सब ने कर लिया, मैंने नहीं किया। अब मैं पहले जो है छोटे को थोड़ा अच्छे से धूप में थोड़ा मालिश वगैरह करती हूँ, देन उसके बाद जो है, हाँ एक चीज़ और, कोल्ड में जो है ज़्यादा मालिश नहीं करनी है, हल्की फुल्की ही मालिश करनी है। पैरों हरू में कर लो हल्का सा, मतलब नहलाने
से वैसे कुछ नहीं होता है गुनगुने पानी में, बट ये है कि स्टीम बाथ देना है, मतलब बाथरूम के अंदर ही, बंद बाथरूम में ही जो है बच्चों को नहलाए, जिससे कि उसका वाष्प से बच्चों को स्टीम भी मिले और जो नोज होती है ना तो वो निकल जाती है, मतलब कि जो जमी सी होती है अंदर तो वो बह जाती है खुद ही नहाने में, तो फिर उसको साफ़ करने के लिए ईजी हो जाता है। और हाँ, आप लोगों को मैं जो है बच्चों से रिलेटेड बहुत काफ़ी सारी वीडियो बनाने वाली हूँ, बट टाइम नहीं लग पा रहा है बच्चों की वजह से, फिर विशु के पापा भी नहीं होता है, तो एक जना कैमरा पकड़ने के लिए चाहिए, बच्चों को भी देखने के लिए चाहिए। तो जितना हो सकेगा मैं जो है आप लोगों के लिए बच्चों वाली वीडियोस भी, मतलब बच्चों की केयर, बच्चों की बात, बच्चों को नहलाना, बच्चों को कैसे क्या करना है, कैसे क्या करना है, उस सब के बारे में ही बनाने वाली हूँ। जल्दी ही बनाऊँगी, बस आप लोग हमारे चैनल पर बने रहें। जो लोग भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। मिलती हूँ आपको मैं कुछ देर में। तो फ्रेंड्स, पावनी जो है नेजो क्लियर और वाला ऑयल लगाने के बाद जो है काफ़ी खेल भी रही है, और अब कल से क्योंकि अच्छे से फीड भी नहीं कर पा रही थी, बोतल फीड करती है तो कर नहीं पा रही थी क्योंकि मैं सांसें में, और अभी जो खूब हाथ पैर भी चला रहा है, खेल भी रहा है और हैप्पी भी है ना, रो भी इतना नहीं रहा हुआ था भाई, तो उसने रात में बहुत मुश्किल कर दिया था, बहुत मुश्किल कर दिया था। हाँ, और स्टीम तो दे नहीं सकते, बहुत छोटे हैं, बट इनके जो ब्लैंकेट वगैरह होते हैं उस पर डाल सकते हैं ना, है ना। तो हमारा फॉर्मूला तो दोनों पे कारगर होता है, आप लोग भी ज़रूर अप्लाई करें, और हल्का सा हेड इनका जो है एक साइड में रख के सुलाएं। जो है पावनी को फाइनली सुला दिया है। मैंने तो एक्चुअली में इसको प्रैम पे सुला रखा है, हल्का सा उठे हुए पोजीशन है, मतलब एकदम फ्लैट से हल्का सा अप रहता है, मतलब धूप में सुला रखा है प्रैम में, इसकी छाया करके। पूरा बंद करना होता है ऐसे भी कर सकते हैं इसको, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जो मैं आप लोगों तक शेयर कर रही हूँ, क्योंकि विशु के साथ भी हम लोगों ने ये अप्लाई किया है, तो तब तो मैं न्यू मॉम थी, अब तो जो है सेकंड बेबी है तो थोड़ा बहुत पता लग जाता है। तो पावनी के साथ जो है, जो विशु के साथ हम अप्लाई किया, इसके साथ ईजिली अप्लाई कर ले रहे हैं, तो तब तक मैं जो है काम निपटा लेती हूँ, क्योंकि बच्चे जब सोते हैं तभी काम हो पाता है। वैसे तो होना ये चाहिए कि जब बच्चे सोते हैं माँ को भी वही टाइम मिल पाता है रेस्ट करने का, तो माँ को भी उसी टाइम रेस्ट करना चाहिए, बट पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि घर के काम भी करने ज़रूरी हैं। तो अभी ये सोइए तो मैं फटाफट से काम वगैरह कर लेती हूँ। हम जो है पावनी को भी हंसा के दिखाएंगे, देखना। पचम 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 पचम, अब नहीं हंस रहा। पचम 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 पचम। तो नोज ब्लॉक होने की वजह से ऐसे खड़े में ही इसको आराम मिलता है। ये है बार बार अपने फेस पे कैप डाल दे रही है, अपने फेस पे कैप। क्यों डाल रहा है कैप को? उठने की कोशिश करता है। बच्चों की जब तबीयत ख़राब होती है कुछ भी करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इतने मुश्किल से काम करने हो जाते हैं, इसको रेडी करना, फिर घर के काम, खाना पीना। कल तो बहुत ही मुश्किल कर दिया था इसने, बट कोई नहीं, सब सिचुएशन है, जो भी होता है सब अच्छे के लिए होता है, सीख के लिए होता है। इस सब से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है आगे के लिए। तो आप लोग जो इस ऑयल को जो है, मतलब मस्टर्ड ऑयल में है मेथी, 2 चम्मच मेथी, एक कटोरी मस्टर्ड ऑयल, उसमें 2 चम्मच मेथी और थोड़ा अजवाइन और 3-4 फली जो है लहसुन की डाल के इसको अच्छे से बिल्कुल ऑयल को जो है बिल्कुल, मतलब जब तक वो काला ना जाए, मतलब वो मेथी वगैरह बिल्कुल जल के काली हो जाएगी, और अपना बिल्कुल उसमें जो परफ्यूम है या जो भी मेडिसिन होती है, मेडिसिन ही बोल सकते हैं आयुर्वेदिक, उसको जो ऑयल पे छोड़ देगी। तो बाकी उसको जो है एक डब्बे में रख लिया, मैंने भी जैसे कोकोनट ऑयल के एक डब्बे में रख रखा है। जब भी ऐसा होता है तो उसको हल्का गुनगुना कर लेती हूँ, देन उसकी छाती पे, पीठ पे, मतलब रीढ़ की हड्डी पे बिल्कुल ऐसे में जैसे विक्स लगाते हैं वैसे अप्लाई कर लेते हैं। तो आप लोग भी ऐसे कंटेन में जो है डाल के इकट्ठा करके रख सकते हैं, जिससे कि जब भी ज़रूरत हो तो तुरंत गर्म करके हल्का सा बच्चों पे लगा लिया। और ये फार्मूला जो है 0 से, मतलब जब से पैदा हुए हैं कोई नुकसान नहीं देता है, न्यूबॉर्न बेबी को आराम से दे सकते हैं, हम भी देते हैं।
जब से पैदा हुए से लेके 5-6 साल तक के बच्चों को आराम से काम कर जाता है। नजू के लिए तो 7-8 साल तक भी काम कर जाएगा। और ये तो मैं विश्व पे तो अभी भी अप्लाई करती हूँ, मुझे लगता है बड़ों पे भी काम करता होगा, क्योंकि जब कफ वगैरह भी जम जाता है तो वहाँ पे भी लगाने से जो है कफ बाहर निकल जाता है, नोज़ ब्लॉक होती है, मतलब नोज़ बाहर निकल जाती है, तो उससे बच्चों को काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो इसी के साथ जो है मैं आज के ब्लॉग को एंड करती हूँ। जो लोग भी चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को जरूर दबाएं, जो ताकि हमारी आने वाली हर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को मिल जाए। मिलेंगे आप लोगों को कल इसी नई उम्मीद और ऊर्जा के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। तो ये लेपर्ड भी स्कूल से आ गया है, आते ही शरारत करते हुए साइकिल चला रहा है। देखो देखो देखो, ये देखो, बहन मत बचाओ, मैंने उठ जाएगी। पीछे मैंने सो रखी है।